अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। मैं हकीम जमील जान नवीद सुबह दुआ खाना से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज एक नई वीडियो और एक नए नुस्खा के साथ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मैदा। हमारे ये मतब के ऊपर हमने इसका नाम रखा हुआ है अक्सीर मैदा। मैदा की तमाम बीमारियों के लिए मुजर्रब दवा है। मसलन आपको खट्टे मीठे डकार आते हैं, मैदा का अल्सर, मैदा में जख्म, हल्का हल्का दर्द रहना, बदहजमी, तजाबियत, ये जो तमाम चीज़ें हैं, इन तमाम चीज़ों के लिए हम एक बता रहे हैं आपको एक सफूफ। एक बार बना के घर में रख लें। जो भी तजाबियत का मरीज है, जो भी मैदे का मरीज है, आप उसको इस्तेमाल करवाएं। अल्लाह की मेहरबानी से आप दुआएं देते रहेंगे सारी ज़िंदगी में। नुस्खा स्टार्ट करने से पहले, नुस्खा थोड़ा लंबा है, आप कापी पेन से ले लें। मैं तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूं जो हमारे इस चैनल पर पहली बार हैं, हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो नुस्खे की तरतीब कुछ यूं है। आपने लेना है पोस्त पीला जर्द 2.5 तोले, मोटी इलायची 1.5 तोला, निशास्ता तरोवाती ये आपने लेना है जी 2.5 तोले, फिलफिल दराज और फिलफिल स्याह ये आपने लेना है जी 1.5 तोला, तुखम इलायची खुर्द ये आपने लेना है जी 1.5 तोला, नमक लाहौरी, दालचीनी, अनारदाना और पुदीना खुश्क ये तमाम चीज़ें आपने लेनी है 1.5 तोला। 7 पुदीना लेना है आपने, 3 माशा। इन तमाम चीज़ों को बारीक पीस कर कपड़ छान कर लें। मिकदार खुराक है इसकी आधा चाय का चमचा। खाने के 40 मिनट बाद 3 टाइम। हो सके ना, अगर आप मैदे के मरीज हो, अल्सर के मरीज हो, तो आप जितने दिन आपने दवाई इस्तेमाल करनी है, कम से कम आप 10 दिन तो इसके साथ आप साबूदाना, उसकी जो खीर जो बनाई जाती है वो बना के खाएं तो बेहतर है। अगर आपको ये तमाम चीज़ें नहीं मिलती बाजार से, आप दूर दराज के इलाकों में हैं, तो नीचे दिए हुए नंबर पर आप अपना ऑर्डर बुक करवाएं। हम आपको ये तमाम चीज़ें आपकी दहलीज के ऊपर पहुंचाएंगे। दोस्तों, अगर आपको ये हमारी वीडियो और हमारा नुस्खा अच्छा लगा है तो इसको तमाम दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें।